मैं ब्रदर्स होम अप्लायंस रिपेयरिंग नागपुर से, मेरा नाम देवेश है। हमारे यहाँ पे ऑल काइंड ऑफ होम अप्लायंस रिपेयरिंग का कोर्स कंडक्ट किया जाता है, जिसमें हम एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव ओवन, गीज़र, चिमनी, वाटर प्यूरीफायर और गैस स्टोव कैसे रिपेयर और मेंटेनेंस किया जाता है ये हम आपको पढ़ाते हैं, जिसमें हम 100% प्रैक्टिकल देते हैं अप्लायंसेस पे। उसके साथ साथ हम प्रैक्टिकल के साथ साथ आपको फील्ड पे भी भेजते हैं, जिसपे आपको फील्ड पे जाने के बाद आपको फील्ड का एक प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आता है। उसके साथ साथ अगर चाहते हैं तो हमारे साथ जॉब में भी जुड़ सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं आपका खुद का बिजनेस करना तो हम आपके खुद के बिजनेस के लिए भी सपोर्ट करते हैं। धन्यवाद।